On behalf of Jamaat al-Falah, it is a great pleasure for me to welcome our today's guest and speaker, Brother Zayed Patel. He is a well-known Islamic scholar from Bombay. I welcome you on behalf of Jamaat al-Falah. And also I welcome Mr. M.H. Hamid to arrange the speaker for today's program. And I welcome all our brothers for attending today's program with a short notice. Jazakallah khair. And I would like to request M.H. Hamid to make an introduction of our today's guest, Brother Zayed Patel. Assalamu alaikum. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Wassalatu wassalam nabiyyina Muhammadin wa ala alihi sahbihi ajma'in. All my brothers, I know them very well because Jamaat al-Falah is like my own organization, and I was the second president when it formed here in Dammam. I've been with them for almost 20 years as a committee member also. MashaAllah, they have done their best, and I have no doubt the members, those who are supporting it, they're all very dedicated, sincere people. So it is my pleasure that I'm here, first of all, to thank you that you gave me a chance to come and welcome Brother Zayed Patel. And Brother Zayed Patel, he's from Mumbai. He is the founder president of Islamic Information Center. And they have three Dawah centers in Mumbai, actively participating and also conducting, arranging Dawah training program. Especially he is a specialist in Dawah training program, wherein he has traveled extensively throughout India. He is very close to the people from Mangalore and Udupi districts. Almost all the people, they know him very well. They call him very often for a training program. And especially he has got some other activities like, you know, TV. He is going to launch now Nasiha TV. Inshallah, it will be a great achievement in case it comes to power. You know, inshallah, we pray that it will come. He has already put half efforts in that direction. Another half, inshallah, Allah will help him to accomplish that. And in addition to that, he comes, to Middle East countries also. Last month, he was in Kuwait. MashaAllah, he got fantastic response. This time, we decided, because in English, we don't find many of the speakers and scholars. Zakir Naik is quite busy, but mashallah, our brother Zayed Patel is very sound in Islamic knowledge, much strong actually, and he is speaking with the authenticity, proof from Quran and Sunnah, and that way, you know, you'll be very confident that you can quote whatever he says. And without taking further time, I request Brother Zayed Patel to come and address today's topic is how to do welfare work as a Muslim. This is important because we all do something for the community. It's our intention that Allah is pleased with the work, to do it in accordance with the Sunnah of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. That is the most important thing. So today, by the time you finish this talk, if you have got any question and answer, you can ask him also. Then you'll know that if you do it in a way as we have been commanded us to do, then it will be a reward for us. So inshallah, you will be satisfied with this lecture, and
with this small introduction, I will conclude. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. I welcome all of you brothers and the respected organizers, our elders, alhamdulillah, in this program. My dear brothers in Islam, we are looking at a very important subject today, and our subject is how to conduct welfare work. See, my dear brothers in Islam, Allah Rabbul Alameen is our Lord. He has shown us the straight way, the way of success, the way of achieving the purpose of this life, the way of achieving Jannah, which is our goal, a purpose of our life. This life is an examination. It's a test. Allah Rabbul Alameen tests different people with different kind of circumstances. Before I continue further, I'd like to confirm. Should I continue in English or Urdu? What is the preferred option for the organization? Urdu or English? Urdu is fine. Urdu? Yeah. We'll have a vote. Whatever you all decide. It's fine. Urdu is fine. ठीक है. मेरे brothers in Islam, यहाँ मसला ये है कि अल्लाह ताला ने अलग-अलग इंसानों को अलग-अलग बनाया. पीछे तक आवाज़ तो आ रही है ना? लग है. किसी को स्ट्रांग बनाया, किसी को वीक बनाया, किसी को मनी दिया अल्लाह ने, किसी को गरीब बनाया. अल्लाह ताला इस तरह से इंसानों को परखता है, इस तरह से अल्लाह ताला इंसानों को आजमाता है. और ये एक एग्जाम है, ये अल्लाह की तरफ से फाइनल नहीं है जैसे लोग समझते हैं कि मनी दैट्स अ गुड आइडिया. रिसोर्सफुलनेस इज वेरी इंपॉर्टेंट. गिवन सिचुएशन में क्या बेस्ट कर सकते हैं, है ना? डिजर्व रखें. और एक ओके. सो माय ब्रदर्स, अल्लाह ताला इंसानों को अलग अलग तरह से टेस्ट देता है. थिंक ऑफ इट, जरा सोचिए. एक आदमी है जिसके पास करोड़ों रुपए है, हाँ, उसका रब भी अल्लाह है. एक है जिसके पास खाने के पैसे नहीं है, उसका रब भी अल्लाह है. दोनों का रब अल्लाह ही है. ऐसा नहीं कि इसका अलग है उसका अलग है. और जब ऐसा नॉर्मली होता है ना हमारी कंट्री में, तो लोग क्या बोलते हैं, क्योंकि हम मुस्लिम्स को तो इस्लाम की दावत देनी चाहिए, लेकिन हम जब इस्लाम की दावत नहीं देते हैं ना, तो दूसरों की दावत हमारे पास आने लगती है. हमारे हिंदू ब्रदर्स क्या बोलते हैं, वो लोग जब ऐसा देखते हैं तो बोलते हैं, ज़रूर मेरे पिछले जन्म का कुछ अच्छा काम है कि मेरे पास पैसा है, हाँ, और ये गरीब आदमी, इसके पास ज़रूर पिछले जन्म में कुछ बुरा किया इसलिए गरीब है. लेकिन इस्लाम ने कहा नहीं, वो गरीब जो है ना उसकी गरीबी उसका इम्तिहान है, और अमीर जो है ना उसका पैसा उसका इम्तिहान है. दोनों के दोनों टेस्ट हैं, क्योंकि ये दुनिया बहुत थोड़ी है, इतनी इनसिग्निफिकेंट है, इतनी छोटी है कि इसके अंदर गरीब हो या अमीर हो उससे बहुत डिफरेंस नहीं पड़ता. क्या मतलब? फैक्ट ये है मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, मत दुनिया फिल आखिरा, ये दुनिया आखिरत के सामने क्या है, क्या है लोगों के माइंड में कैसा है ना, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना, हाँ, मतलब समझते हैं दुनिया आखिरत नहीं, आखिरत बेटर है, दुनिया कम है. लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या है दुनिया आखिरत के सामने, क्या है, कितनी है? सुनिए मिसाल. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम में से कोई उंगली समंदर में डुबाएगा क्या लेकर आती है? ये दुनिया बस इतनी सी है, हाँ, यानी समंदर है,
आप कभी बीच पे गए वगैरह तो समंदर में आके उंगली डुबाएंगे तो जाके डुबा के देखते हैं ये जो पानी जितना आया ना उंगली पर ये दुनिया है और वो जो समंदर बचा है ना वो आखिरत है ये इतनी सी और वो समंदर जो है ना आखिरत है। अब ये इधर कोई अमीर है और कोई गरीब है व्हाट डिफरेंस इट मेक्स इतनी छोटी सी चीज है ये वो मैटर होता है ना वल आखिरतु खैरु वाबका आखिरत खैर है और बाकी रहने वाली है दुनिया थोड़ी है वो भी हाथ से चले जाती है थोड़ी देर डुबा करके आदमी सोच रहा है तो उंगली सूख जाएगी पता चला था तो बहुत थोड़ा वो भी हाथ से चले जाता है तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम यहाँ पे एक चीज को समझना है कि हमारा बिलीफ ये है कि पैसा एक इंसान के लिए ऐसा नहीं है कि भाई अल्लाह ताला इसको बहुत मोहब्बत करता है इसलिए अल्लाह ने पैसा दिया और अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता इसलिए उसको गरीब बनाया ये उसकी इंडिकेशन नहीं है क्योंकि ये तो हम देखते हैं कितने सारे दुश्मनान इस्लाम हैं कितने सारे गलत लोग हैं उनके पास भी पैसा है जूस के पास देखते हैं तो कितना सारा पैसा है कितने सारे नॉन मुस्लिम उनके पास बहुत पैसा है तो पैसा एक इंडिकेशन नहीं है कि अल्लाह ताला इससे बहुत खुश है बंदे से ये हमारा बिलीफ नहीं है ये हिंदुओं का बिलीफ है हिंदुओं का बिलीफ है पिछले जन्म में कुछ अच्छा किया उसका परिणाम मिल रहा है और हालांकि ये बात बिल्कुल गलत है हम उनसे ही पूछते हैं जरा ये बताओ कि ये चीज से एक इंसान जिसके पास पैसा है क्या सोच रहा है पिछले जन्म के मेरे अच्छे कर्म है अब उसके दिल में घमंड आया कि हम्बलनेस आई हाँ प्राइड आ रही है प्राउड बन रहा है कि हम्बल बन रहा है ये सोच करके मेरे पिछले जन्म के अच्छे काम हाँ इस बिकमिंग प्राउड और ये गरीब आदमी है जरूर पिछले जन्म में कुछ गलत किया है अब उसके दिल में उसके लिए हार्शनेस आ रही है या मर्सी आ रही है हार्शनेस आ रही है कि मर्सी आ रही है सख्ती आ रही है कि नरमी आ रही है सख्ती आ रही है यही फंडामेंटल है आपको पता है कि हमारी कंट्री में जो दलितों पे शेड्यूल कास्ट पे इतना ज्यादा जुल्म इतनी ज्यादा ज्यादती कैसे की गई उसकी बुनियाद क्या थी उसकी बुनियाद पुनर्जन्म कैसे क्योंकि वो लोग कहते हैं ये लोग जो पिछली जाति के हैं जरूर पिछले जन्म में कुछ बुरा काम किए इसलिए ये निचली जाति है और हम ब्राह्मण हम लोग ऊंची जाति के हम लोगों ने पिछले जन्म में अच्छा किया इसलिए हम लोग ब्राह्मण हैं हाँ लेकिन ये क्या है इस्लाम ने कहा नहीं सब इंसान बराबर है अमीर भी बराबर है गरीब भी बराबर है इसीलिए सलाम में अमीरों की सफ अलग गरीबों की सफ अलग नहीं है वो सब के सब कंधे से कंधा कोई किंग है और कोई बेगर है दोनों कंधे से कंधा लगा के खड़े होंगे और हज में एहराम में सेम दिखने वाले सब के सब तो वो रिलीजन के हम सब भी फॉलोअर्स हैं तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम इस्लाम ने तो सिखाया है ये वो रिलीजन है जो सारे इंसानों के लिए खैर का रास्ता बताता है अच्छाई का रास्ता बताता है सारे इंसानों के भलाई का रास्ता बताता है हम देखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे रहमतुल आलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल आलमीन कि हमने नहीं भेजा सिवाय आपको इंसानों के लिए नहीं आलमीन के लिए रहमत बनाकर और वही नबी के हम भी फॉलोअर हैं हम सभी फॉलोअर्स हैं तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्सी फॉर ऑल ऑफ द क्रीचर्स सारे आलमीन के लिए तो हम लोगों को भी तो मसीह बनना चाहिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया सही बुखारी की हदीस है इरहमो मन फिल अर्द यरहमुको मन फिस समा जमीन वालों पर रहम करो आसमान वाला तुम पर रहम करेगा जब हम जमीन वालों पर रहम करते हैं जब हम किसी की मदद करते हैं तो अल्लाह ताला हम पर रहम करता है और हम सब अल्लाह के रहमत के मोहताज हैं हम सब अल्लाह ताला के आगे अंतुमुल फुकरा इल्लाह गरीब अमीर से अमीर आदमी हो लेकिन वो फकीर है अल्लाह के आगे अल्लाह ताला ने क्या कहा या अय्युन नास ओ मैनकाइंड अंतुमुल फुकरा इल्लाह तुम सब के सब फकीर हो अल्लाह के आगे सूरह फातिर सूरह 35 आयत नंबर 15 तो हम सब ये देखें कि ये रियलिटी है अब यहाँ पर नेसेसरी है कि जो लोगों को अल्लाह ताला ने हेल्प किया वो केयर करें दूसरों के लिए कुछ होता है कंपल्सरी केयर ज़कात ज़कात कंपल्सरी देना ही है और कुछ होता है रेकमेंडेड और दो और अलग अलग तरीके से एक इंसान के लिए ज़रूरी है कि वो दूसरे इंसान को हेल्प करे दूसरे इंसान को मदद करे तो वेलफेयर वर्क की बहुत सारे एविडेंसेस हैं कुरान और हदीस में बहुत कुछ है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रैक्टिकल सीरा में बहुत कुछ है पूरी उनकी लाइफ ही वही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रियल वेलफेयर ऑफ ऑल ऑफ मैनकाइंड बताया और वो रास्ता उनका खुद का था पर्सनली भी वही थे लेकिन हम सब ये चाहते हैं कि हमारा गोल है जन्नत एक वेलफेयर वर्क है जो कुछ नॉन मुस्लिम्स भी करते हैं वो लोगों में भी चैरिटेबल लोग होते हैं एक हम करते हैं हम में और उनमें क्या क्या डिफरेंसेस होने चाहिए
हमारे वेलफेयर वर्क में और उनके वेलफेयर वर्क में क्या पर्सपेक्टिव का डिफरेंस होता है, हमारे अंदर क्या क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। मैं कुरान और हदीस में हम देखते हैं बहुत सारी चीजें हैं, मैं उनमें से आज के इस लेक्चर में इंशाल्लाह 5 पॉइंट्स रखना चाहता हूँ, 5 ऐसे पॉइंट्स जो सारे वेलफेयर वर्क के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अहम पॉइंट्स हैं इंशाल्लाह। कुरान और हदीस, सबसे पहले तो हमने इनकरेजमेंट देखा, ये पॉइंट नहीं, ये इनकरेजमेंट है कि हर मुस्लिम के लिए जरूरी है कि वो केयर करें, सारे इंसानों के लिए केयर करें। जब सारे के सारे इंसान एक फैमिली के मेंबर्स हैं, जब सब के सब आदम अलैहिस्सलाम के डिसेंडेंट्स हैं, तो हमारा दूर दूर का रिश्ता है हर इंसान से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, मन फिल अर्ज, जमीन वालों पर रहम करो, जमीन वालों पर रहम करो में और आगे की बात हो गई। अब सारे इंसान भी आ गए, सारे जानवर भी आ गए, मतलब इंसान, इस्लाम ने वो मर्सी का तरीका बताया है सारों के लिए। कई लोग एनिमल्स के ताल्लुक से गलत अंडरस्टैंडिंग रखते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग रखते हैं कि इस्लाम जैसे एनिमल्स पर जुल्म सिखाता है, ये समझते हैं लोग। इसे हम क्वेश्चन आंसर्स में डील करेंगे इंशाल्लाह। अभी फिलहाल हम ये देख रहे हैं मेरे ब्रदर्स दैट इस्लाम सारे इंसानों के लिए अच्छाई का रास्ता बताता है। अब ये अच्छाई के अंदर ऑब्वियसली एक इंसान जिसे अल्लाह ने दिया है कुछ, उसे अल्लाह ताला कहता है कि तुम इस चीज को स्पेंड करो, जो स्पेंड करना है। मिसाल के तौर पर किसी के पास ताकत है तो वो अपनी ताकत को स्पेंड करेगा गरीब के लिए, किसी के पास पैसा है वो पैसे को स्पेंड करेगा गरीब के लिए, किसी के पास कोई रिसोर्सेज है, कोई चीज है जिससे वो किसी की मदद कर सकता है तो उसे मदद करनी चाहिए। आइए हम गाइडलाइंस पर आते हैं, स्टार्ट करते हैं सबसे पहली गाइडलाइन, सबसे पहला पॉइंट। मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, ये याद रखिए कि इस्लाम ने जो वेलफेयर वर्क का सिस्टम बताया, इसके अंदर सबसे बुनियादी चीज है कि इट शुड बी फॉर अल्लाह, वो होना चाहिए अल्लाह के लिए। उसके अंदर दूसरी चीजें कभी भी साथ में ज्वाइन नहीं होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर सूरह इंसान, सूरह नंबर 76 की आयत है, अल्लाह ताला ने बताया, अल्लाह ने नेक बंदों के बारे में बताया, युत इमुना ताम, वो लोग खाना खिलाते हैं, मिस्कीन व यतीम व असीरा, मिस्कीन को खिलाते हैं, यतीम को खिलाते हैं, कैदी को खिलाते हैं। कैदी कौन? प्रिजनर्स ऑफ वॉर, उनको खाना खिलाते हैं। कौन? अल्लाह के नेक बंदे। क्या करते हैं? खाना खिलाते हैं, मिस्कीन व यतीम व असीरा। और सुनिए और क्या कहते हैं, सुनिए, इन्नमा नुतिमुकुम लिवजहिल्लाह, हम तुम्हें खिला रहे हैं अल्लाह के लिए, ला नुरीदु मिनकुम जज़ाउ वला शुकूरा, हमें तुमसे बदले में कुछ भी नहीं चाहिए, शुक्रिया भी नहीं चाहिए, हमें तुमसे बदले में कुछ भी नहीं चाहिए, कह रहे हैं वो सामने से, ला नुरीदु मिनकुम जज़ाउ वला शुकूरा, हमें तुमसे बदले में कुछ नहीं चाहिए। यानी पॉलिटिशियंस भी तो बहुत सारा वेलफेयर वर्क करते हैं, उनको वोट्स चाहिए, कुछ लोगों को वाहवाह चाहिए, कुछ लोगों को प्रेज चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए, ये कह रहे हैं। वला शुकूरा, शुक्रिया भी नहीं चाहिए। जैसे लोग बोलते हैं ना, अरे कैसा आदमी है, थैंक यू भी नहीं बोला, ये लोग तो सामने से बोल रहे हैं हमें तुम्हारा थैंक यू भी नहीं चाहिए, वला शुकूरा, शुक्रिया भी नहीं चाहिए। तो ये क्वालिटी है, बुनियादी क्वालिटी वेलफेयर वर्क की जो अल्लाह ताला ने बताई कि उसमें खालिसतन लिल्लाह, ओनली फॉर अल्लाह। और सही बात क्या है ना मेरे ब्रदर्स, इंसान कैसे हैं, इंसान है ना, अनग्रेटफुल होते हैं। अल्लाह ने कुरान में बताया, कलीलु मिन इबादिय शकूर, मेरे बंदों में बहुत कम शुक्रगुजार होते हैं, बहुत कम शुक्रगुजार होते हैं, अक्सर कैसे होते हैं, अनग्रेटफुल होते हैं। अल्लाह के करोड़ों एहसान मिलेंगे, फिर एक दिन नहीं मिला कुछ तो बोलेंगे अल्लाह मुझे नहीं दिया, 364 दिन खाना अल्लाह ने दिया ये नहीं देखेंगे, एक दिन नहीं मिला ना तो बोलते अल्लाह ने देता है। तो ये कौन लोग हैं, ये इंसान ऐसे होते हैं। इंसान के बारे में अल्लाह ने क्या कहा कि वा इन तउद्दू नीमतल्लाही ला तुहसूहा, सूरह नहल सूरह 16 आयत नंबर 18, कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनो तो गिन ही नहीं सकते। अगर गिनना चाहेंगे हम लोग अल्लाह की नेमतें कि अल्लाह ने क्या क्या दिया, अल्लाह ने आइज दी, अल्लाह ने नोज दी, अल्लाह ने ईयर्स दिए, तो अल्लाह के ताला ने कुरान में कहा ला तुहसूहा, तुम काउंट नहीं कर सकते, काउंट नहीं कर सकते। क्यों भाई, इतनी ज्यादा नेमतें हैं, दिल की हर धड़कन नेमत है, हर धड़कन को गिनेंगे, हर सांस नेमत है, हर सांस को गिनेंगे। जो नेमतें पता है वो तो शायद गिनने की कोशिश आदमी कर सकता है, कितनी नेमतें ऐसी है, वसबगा अलैकुम नीमहु जाहिरो व बातिना, अल्लाह कहता है मैंने अपनी नेमतें उंडेल दिए तुम पर, पोर कर दिए, जाहिरो व बातिना, जाहिर ओपन और बातिन छुपी हुई, छुपी हुई अननोन, हमें मालूम नहीं है लेकिन है नेमत। ओजोन लेयर डिप्लीट होने लगा तो पता चला कि ओजोन लेयर है,
तो कितनी नेमतें हैं जो है अल्लाह की, हमें मालूम ही नहीं अभी तक। मालूम होगी तो गिनेंगे, मालूम नहीं है वो कहां से गिनेंगे। तो मेरे ब्रदर्स, इंसान कैसे है ना, बहुत कुछ अल्लाह का मिलता है, वो नहीं देखते। कुछ नहीं मिला ना, बोले ये नहीं दिया मुझे अल्लाह ने, वो नहीं दिया, वो नहीं दिया। ये ऐसे होते हैं इंसान। अब ऐसे इंसानों से अगर हम उम्मीद लगाएंगे, जैसे लोग बोलते हैं ना, मुझे उनसे तुमसे उम्मीद है, अब इंसानों से उम्मीद लगाएंगे तो मायूस ही हो जाएंगे। हाँ, आप कोई भी रास्ते चलते आदमी को पकड़ो, उसको बोलना तुम्हारी कहानी बताओ मुझे, तुम्हारी स्टोरी। स्टोरी में कहीं ना कहीं ये आता ही है कि मैं तो सबके साथ अच्छा करता हूँ, लोग मेरे साथ बुरा करते हैं। हाँ, सबकी कहानी में कहीं उनके अंदर ये फीलिंग होती है कि देखो मैं तो ये किया उसके लिए, मैं तो वो करता हूँ, देखो वो मेरे साथ कैसा करता है। सबकी स्टोरी में आता है कहीं ना कहीं। क्योंकि फैक्ट ये है ना, इंसानों से उम्मीद लगाएंगे ना तो मायूस हो जाते हैं। तो उम्मीद जो टूट जाती है, मायूसी जो आती है, उससे दिल को दर्द होता है। वो मायूसी से बचने का तरीका क्या है? उम्मीद हो ही नहीं, उम्मीद होगी तो टूटेगी। इंसानों से उम्मीद रखेंगे तो उम्मीद टूटेगी। अगर उनसे एक्सपेक्टेशन होंगे तो फिर एक्सपेक्टेशन टूट जाएगी, तो फिर दिल को दर्द होगा। अगर इंसानों से एक्सपेक्टेशन है ही नहीं तो कहां डिसअपॉइंट होने वाले हैं। हाँ, डिसअपॉइंट तो वो होगा जो इंसानों से उम्मीद लगाए। हाँ, उम्मीद लगाना है तो लगाएंगे, कहां से लगाएंगे? उम्मीद किससे रखेंगे? उम्मीद अल्लाह से रखेंगे। और वो तो अल्लाह शकूर है, अल्लाह ताला वो है जो नेमतों का अच्छा बदला देने वाला है। अल्लाह से कोई मायूस नहीं होने वाला, अल्लाह ताला के लिए करेंगे तो कभी मायूस नहीं होने वाले। ब्रदर्स इन इस्लाम, तो हम लोग ये बात याद रखें कि हम लोग अपनी एक्सपेक्टेशन इंसानों से कभी नहीं रखना कि हमने उनके साथ ये किए, हमने वैसा उसके साथ किए, हमने उसके साथ ऐसा किए। अगर गिनेंगे ना तो मायूस होंगे, फिर लॉन्ग टाइम तक अच्छा काम नहीं कर सकेंगे। थोड़े दिनों तक कर सकेंगे, लेकिन लॉन्ग टाइम तक अच्छा काम करना है तो सिर्फ अल्लाह से एक्सपेक्टेशन। जो अल्लाह ने क्या बताया कुरान में सूरह इंसान की आयत में कि ला नुरीदु मिनकुम जज़ाउन वला शुकूरा, हमें तुमसे बदले में कुछ भी नहीं चाहिए, शुक्रिया भी नहीं चाहिए। हमें किससे चाहिए? अल्लाह से चाहिए। इन्नमा नुतिमुकुम लिवजहिल्लाह, हम तुम्हें खिला रहे अल्लाह के लिए। अब मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, शैतान तो इंसान का दुश्मन है ही, वो तो चाहता ही है कि हमारी नेकियां डिस्ट्रॉय हो जाए। और डिस्ट्रॉय करने वाली चीजों में से एक बहुत बड़ी चीज है अरिया, शो ऑफ। हमारा काम ये होना चाहिए फॉर अल्लाह, किससे चाहिए? अल्लाह से चाहिए। इंसानों से उम्मीद है? नहीं उम्मीद है। तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, यहां कैसा होता है कि कई बार लोग इस बात को भूल जाते हैं, कई बार लोगों का एक्सपेक्टेशन कुछ और भी होता है। तो हम लोग इस टॉपिक को जरा सा एनालाइज करेंगे। क्यों? क्योंकि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, और आपसे और मुझसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये बात कही, कहा इन्नमा अखवफा मा अखाफु अलैकुम, जिस चीज का मुझे तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा डर है वह शिर्क अल असगर, छोटा शिर्क। और एक और हदीस में कहा अर्रिया, क्या है वो छोटा शिर्क? अर्रिया, छोटा शिर्क। शिर्क का मतलब अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना, उसे छोटा शिर्क कहा। छोटा शिर्क के बारे में मुझे सबसे ज्यादा डर है, स्मॉल शिर्क। क्यों? जरा नोटिस करिए, शिर्क के अंदर एक क्वालिटी होती है, जैसे एक तराजू होगा ना कयामत के दिन, एक तरफ सारी नेकियां, दूसरी तरफ सारे गुनाह। गुनाहों में अगर शिर्क का गुनाह आ गया तो इतना भारी गुनाह है कि कुरान में अल्लाह ताला ने बताई, अल्लाह ताला ने बताया कुरान में सूरह ज़ुमर सूरह 39 आयत नंबर 65, लाइन अशरकता, ए नबी अगर आप शिर्क करो, अगर आप शिर्क करो लयाहबतन्ना अमलुक, आपकी सब नेकियां बर्बाद हो जाएगी। यानी शिर्क का गुनाह अगर आ गया तराजू में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसी नेकियां भी अगर है तो अल्लाह ने कहा लयाहबतन्ना अमलुक, आपकी सब नेकियां बर्बाद हो जाएगी। मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेयार की नेकी नहीं होने वाली, आपके मेरे मेयार का क्या लेवल है? कुछ भी नहीं। तो शिर्क इतना डिस्ट्रक्टिव हुसन है। अब रिया को शिर्क असगर क्यों कहा गया? शिर्क से सारी नेकी डिस्ट्रॉय हो जाती है, रिया से, दिखावे से वो नेकी डिस्ट्रॉय हो जाती है। मतलब कोई नेकी जो है, जो इंसान कर रहा है दिखाने के लिए, वो नेकी डिस्ट्रॉय हो जाती है। इसकी क्लियर प्रूफ आपको मिलेगा अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है मुस्नद अहमद में, कि अल्लाह कहता है अना खैरु शरीक फमन अशरका माइया शरीकन फहुवा ली शरीकी, जो शरीक किए जाते हैं उनमें मैं सबसे अच्छा हूं, अगर मेरे साथ किसी को शरीक करोगे तो शरीक के लिए रखो। मतलब जैसे खैरु शरीक किसको बोलते हैं कि दो पार्टनर है, उसमें एक पार्टनर दूसरे को बोलता है ऐसा करो मेरा शेयर प्रॉफिट का जो है ना तुम ही रखो, तो हम लोग बोलेंगे कितना अच्छा पार्टनर है। तो अल्लाह कहता है मैं ऐसा करता हूं,
अगर मेरे साथ किसी को शरीक करोगे फहुआ ली शरीकी, तो मेरे पार्टनर के लिए पूरा रखो। मिसाल के तौर पर कोई काम है जो हम कर रहे हैं अल्लाह के लिए 90%, 10% थोड़ा सा दिखाता हूं मैं भी कितना चैरिटेबल, अगर दिखाएंगे तो अब वो दिखाने का अगर थोड़ा इंटेंशन आ गया। देखिए इंटेंशन की जब बात करते हैं ना, तो याद रखिए दूसरों के बारे में कोई नहीं सोचेगा, सब आदमी सोचेंगे अपने बारे में, क्योंकि बाहर क्या है उससे हम लोग जज नहीं कर सकते, अंदर की चीज हम लोग जानते नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तक्वा हा हुना व इशारा इला सदरी, तक्वा यहां है और सीने की तरफ इशारा किया। तो हम ये क्यों बात कर रहे हैं, अपना जायजा लेने के लिए। क्या होता है ना, ये सब बातें होती है ना, आदमी सोचता है हाँ वो आदमी ऐसा है, ऐसा नहीं करना चाहिए, खुद का जायजा खुद का मुहासबा करने के लिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बताया कि जब कोई शिर्क करता है तो वो गुनाह वो नेकी चली जाती है। इसके बारे में हदीस हम पढ़ रहे थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इन्नल्लाहा ला यक़बलु मिनल आमाली इल्ला मा ख़लसा लहु, अल्लाह नहीं कबूल करता वो अमल, कोई अमल सिवाय जो खालिस अकेले अल्लाह के लिए हो, जो अकेले अल्लाह के लिए हो। अल्लाह कहता है मैं वही अमल कबूल करूंगा, बाकी कोई और अमल कबूल करूंगा ही नहीं। तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, ये फर्स्ट पॉइंट है सिंसियरिटी। क्यों मालूम है, जब आदमी इखलास के साथ करेगा अल्लाह के लिए, अब उससे पता है मैं तो जो कर रहा हूँ अल्लाह देख रहा है, हाँ हर चीज़ अल्लाह के रिकॉर्ड में है, कोई चीज़ मिस नहीं होती है, हर चीज कयामत के दिन मिलेगी कि हाँ ये तुमने किया ये मिलेगा, और मिलेगा तो भी कितना मिलेगा, जितनी नेकी किए। नॉर्मल डिफॉल्ट है कि हर नेकी कुरान की आयत है सूरह अनाम की सूरह 6 आयत नंबर 160, उसका 10 times मिलेगा, हर नेकी का 10 times, सिवाय सदका। सदका का अल्लाह के अल्लाह ताला कुरान में क्या बताया, सूरह बकरा की आयत नंबर 261 है कि 700 times सदका मल्टीप्लाइड बाय 700। इमेजिन करिए ये बात कितनी सीरियस है, जरा इमेजिन करिए कि अगर मान लो कि कोई टीचर कहे स्टूडेंट्स को कि तुम्हें जितने भी मार्क्स मिलेंगे ना एग्जाम में उसके मल्टीप्लाइड बाय 10 मिलेंगे तुम्हें, अगर मान लो 5 मार्क्स मिले तो मल्टीप्लाइड बाय 10 करके 50, हाँ तो यहां जितनी नेकी सब मल्टीप्लाइड बाय 10, जितने गुना मल्टीप्लाइड बाय 1। कोई कोई नेकी जैसे सदका 700, कोई कोई नेकी उससे भी ज्यादा। तो हम देखते हैं कि यह है अल्लाह ताला की तरफ से मल्टीप्लीकेशन। अब पता चलता है फिर भी सर जो मल्टीप्लीकेशन टीचर अगर करे कोई एग्जाम में, हमारे यहाँ के एग्जाम का टीचर का कोई कंपैरिजन किसी से नहीं है, अगर टीचर मल्टीप्लाई करे फिर भी मालूम पड़ा कि अक्सर स्टूडेंट फेल हो गए, तो हम लोग बोलेंगे कैसे स्टूडेंट्स हैं फिर भी फेल हो गए। हाँ तो ये इंसानों की बात क्या है ना कि अल्लाह ताला की तरफ से इतना मल्टीप्लीकेशन है फिर भी इंसान फेल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो मल्टीप्लीकेशन है लेकिन वो रहेगा तो कुरान में क्या आता है, वल बाकियातु सालिहातु, बाकी रहने वाले नेक अमल। ये अल्लाह ताला ने वर्ड्स यूज किए हैं, सूरह कहफ की लास्ट आयत है, सूरह 18 की आखिरी आयत, वल बाकियातु सालिहातु, बाकी रहने वाले नेक अमल। बाकी रहना यानी लास्ट होने वाले, यानी कि कुछ नेक अमल ऐसे होते हैं ना जो आदमी डिस्ट्रॉय कर देता है। कैसे डिस्ट्रॉय होते हैं नेक अमल? डिस्ट्रॉय करने वाली चीजों में से एक चीज है शो ऑफ। तो हमें क्या करना है, ऑलवेज मेंटेन रखें, अपने आप पे वॉच रखें कि हम लोग ये कर रहे हैं, कोई भी शख्स वेलफेयर काम जो कर रहा है उसके अंदर हमेशा ये रहे आई एम डूइंग फॉर अल्लाह नॉट फॉर एनीवन एल्स, किसी से कुछ नहीं चाहिए, कोई दे भी नहीं सकता है, क्या देगा, ये दुनिया है ही इतनी, कयामत के दिन तो कोई आने वाला नहीं है साथ में, क्या हो मैं मदद कर रहा हूँ। यौम यफिरुल मरउ मिन अखी, जिस दिन एक शख्स अपने भाई से भागेगा, व उम्मिही व अबीह, अपने मम्मी से भागेगा, अपने वालिद से भागेगा, व साहिबतिही व बनी, उसके कंपेनियन से भागेगा, उसकी औलाद से भागेगा, भागेंगे लोग कि ये मेरी निकी ना ले ले, तो कोई आने वाला है। अगर हम लोगों के लिए करेंगे तो कयामत के दिन तो कोई आके जर्रा सी नेकी नहीं देने वाला है, तो कोई फायदा ही नहीं है, है ना, और कब्र में तो कोई आने वाला नहीं है, इंतकाल होगा वन फाइन डे, हमें लाकर उठा करके लोग जाके कब्र में डाल के आ जाएंगे, फिनिश। तो कोई कहाँ आने वाला है, किसी के लिए क्यों करें, किसी के लिए तब करो कोई साथ देगा तो करो, लेकिन साथ तो देने वाला नहीं है कोई, उसके अंदर तो हमारी ही नेकियां हैं, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है हम सबके लिए एट एवरी पॉइंट इन आवर लाइफ, कि हर चीज में क्या होना चाहिए, फकत लिल्लाह, ओनली फॉर अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो फिर क्या होगा, अब सामने से ग्रैटिट्यूड मिले, इनग्रैटिट्यूड मिले, अच्छे हालात मिले, खराब हालात मिले, हम लोगों से एक्सपेक्टेशन है ही नहीं हमारा, एक्सपेक्टेशन होगा तो टूटेगा ना, एक्सपेक्टेशन होगा ही नहीं उनसे, एक्सपेक्टेशन जिससे है वो नहीं तोड़ने वाला है, उससे एक्सपेक्टेशन रखना है और अल्लाह ताला से एक्सपेक्ट करना चाहिए। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो जैसे मिसाल के तौर पर मन काम रमदान ईमानन व इहतिसाबन, जो रमदान में क़याम करे ईमान के साथ और सवाब की उम्मीद के साथ, तो उम्मीद लगाना चाहिए लेकिन अल्लाह से, अल्लाह ताला मायूस नहीं करेगा।
पॉइंट नंबर वन. पॉइंट नंबर टू, और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हर वो शख्स के लिए जो लोगों की खिदमत का जज्बा रखे, उसमें करे. देखिए कुछ चीजें तो हर एक मुस्लिम को करना है. हाँ, सदका है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, ये सारी चीजें सदका है. अम्र बिल मारूफ सदका, अच्छी बात का हुक्म देना सदका है, बुरी चीज से रोकना सदका है. सदका का कंसेप्ट बहुत बड़ा है. वेलफेयर वर्क का कंसेप्ट सिर्फ पैसों से रिलेटेड नहीं है इस्लाम में. इस्लाम में एक बहुत ही बड़ा कंसेप्ट है, स्माइल भी सदका होता है. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला तहकिरन्ना शय्यन मिनल मारूफ, कोई भी नेकी को हकीर मत समझना. वलौ तलका अखाका बिवजहिन तल्ख, चाहे अपने भाई को मुस्कुराते हुए अच्छे से मिलते हो, इसको इनसिग्निफिकेंट मत समझो, इसको कम मत समझो, ये भी सदका है. तो हम देखते हैं ये भी वेलफेयर है, किसी से स्माइल करके मिलना ये भी वेलफेयर वर्क है. तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, अब मैं आपको जो पॉइंट बताने वाला हूँ, सेकेंड पॉइंट, ये एक ऐसी चीज है जो अगर हम केयर नहीं करेंगे ना तो सारा वेलफेयर वर्क वेस्ट हो जाएगा. मैं आपको दो मिसालें कुरान हदीस से देना चाहता हूँ. फर्स्ट मिसाल एक शख्स की जिसका नाम था इब्न जुदान. इब्न जुदान ये बहुत फेमस सोशल वर्कर था. कौन से जमाने का, जाहिलिया का. आपको हदीस में मिलेगी सही मुस्लिम में, आयशा रदिल्लाहु अन्हा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इब्न जुदान काना फिल जाहिलिया यसिलु रहिमा व युतिमुल मिस्कीन, कि इब्न जुदान जो था वो जाहिलियत के जमाने में रिश्तेदारी जोड़ा करता था, मिस्कीन को खिलाया करता था. हल ज़ाका नाफ़िउहु, क्या ये चीज उसको फायदा पहुंचाएगी? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ला यनफ़ाउहु, उसको नहीं फायदा पहुंचाएगी. فَإِنَّهُ لَمْ يَقُلْ يَوْمًا رَبِّ اغْفِرْ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ, क्योंकि उसने एक बार भी नहीं बोला कि अल्लाह मेरे गुनाहों को कयामत के दिन माफ कर दे. तो इब्न जुदान जो एक सोशल वर्कर था, लेकिन उसकी वो सोशल वर्क उसको काम क्यों नहीं आएगा? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसलिए काम नहीं आएगा क्योंकि आखिरत का बिलीफ का उसके पास कंसेप्ट नहीं था, आखिरत में बिलीफ नहीं करता था. वो एक बार भी उसने ये नहीं कहा अल्लाह मुझे कयामत के दिन माफ कर दे, एक बार भी नहीं कहा. तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, यहाँ पे इस पॉइंट से सीख क्या रहे हैं हम लोग? इस पॉइंट से सीख ये रहे हैं कि हमारा जो ईमान के सारे जो अरकान है ना, पिलर्स ऑफ ईमान, उसके अंदर वीकनेस नहीं होनी चाहिए. पिलर्स ऑफ ईमान में जरा भी वीकनेस नहीं होनी चाहिए, हमारे अकीदा में जरा भी वीकनेस नहीं होनी चाहिए. सेकेंड हदीस, ये हदीस सही मुस्लिम के किताबुल ईमान में है, स्टार्टिंग से पढ़ेंगे तो आई थिंक 15 या 16 नंबर की हदीस है. अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु अन्हु, उनके पास एक बार कुछ लोग आए, आकर कहा कि हमारे एरिया में फला फला लोग हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, इल्म की मजलिस में रहते हैं, और उनके बारे में अच्छी बातें बताई, और फिर कहा कि वो लोग तकदीर को नहीं मानते. तकदीर जो ईमान के 6 अरकान है ना, 6 पिलर्स ऑफ ईमान है ना, तो उसमें 6th पिलर जो है ना, छठा, वो लोग 6th पिलर को नहीं मानते, वो है तकदीर. तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने क्या कहा, सुनिए. अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा कि उनको जाके कहो, अना बरी हूं मिनहुम व अन्नहुम बुराउ मिन्नी, उनसे कहो कि मैं उनसे बरी हूं और वो मुझसे बरी है. और फिर उन्होंने कहा, सहाबी रसूल है, उनकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में रहे थे, हम उनसे सीख रहे हैं कि कैसा उन्होंने एक्सप्लेन किया. उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा कि अगर वो लोग अनफका मिसल उहुदिन ज़हबन, उहुद के पहाड़ के बराबर सोना खर्च करें, तो उनसे जरा भी कबूल नहीं होने वाला, यहां तक कि वो लोग तकदीर पे ईमान ना लाए. उहुद का पहाड़ बोलेंगे तो मतलब वेरी बिग. उहुद का पहाड़ 7 किलोमीटर बाय 3.5 किलोमीटर, हाँ, और दूसरे साइड पे 5 किलोमीटर. उहुद के पहाड़ यानी क्वांटिटी, और सोना यानी क्वालिटी, टॉप क्वालिटी. अगर सोना खर्च करेंगे वो भी उहुद के पहाड़ के बराबर, तो उनसे थोड़ा भी कबूल नहीं होने वाला, यहां तक आके वो लोग तकदीर पर ईमान ना लाए. देखिए जैसे तकदीर का बात लोग बोलते हैं ना, हाँ आई डोंट बिलीव इन डेस्टिनी, हम लोग बिलीव करते हैं. मैं इन लोगों को क्या पूछता हूँ, और आप लोग भी पूछ सकते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है जिससे एक मिनट में आंसर होता है अल्हम्दुलिल्लाह. उनसे हम पूछते हैं कि यू डोंट बिलीव इन डेस्टिनी, बोले नहीं, तकदीर में नहीं मानते, नहीं मानते. उनसे पूछते हैं, जरा ये बताओ, डू यू बिलीव इन अ गॉड हु नोज एवरीथिंग व्हाट इज गोइंग टू हैपन? क्या आप एक ऐसे माबूद पे ईमान रखते हो, ऐसे मालिक को मानते हो जिसको मालूम है क्या होने वाला है? और डू यू बिलीव इन अ गॉड हु कम्स टू नो समथिंग आफ्टर इट हैज हैपेंड? होने के बाद मालूम पड़ता है, अच्छा ये हो गया, अरे वो हो गया. तुम कौन सा रब में ईमान है तुम्हारा, जिसको पहले से मालूम है वो, या जिसको होने के बाद मालूम पड़ता है वो? हम लोग सब यकीनन पहले से मालूम है, जिसको सब कुछ मालूम है. तो अल्लाह को सब कुछ मालूम है,
क्या प्रॉब्लम है? अल्लाह को मालूम है तकदीर, यानी अल्लाह ताला को पहले से इल्म है। अच्छा, जब इंसानों में हम लोग देखते हैं कुछ लोग कुछ बात बोलते हैं, उनको बोलेंगे बोल तो रहे हो, लिख के दे सकते हो? बोले नहीं नहीं, लिख के नहीं दे सकता। कन्फर्म्ड होता है आदमी तभी लिखता है ना। अल्लाह ताला का इल्म है और इतना परफेक्ट है कि अल्लाह के पास बुक में लिखा हुआ है क्या होने वाला है, अल्लाह को पहले से मालूम है। तो जो लोग बोलते हैं आई डोंट बिलीव इन दिस, तो मतलब उनको ऐसे गॉड को बिलीव करना है जिसको होने के बाद मालूम पड़ेगा कि अच्छा आज ये हो गया, आज मैं लेट हो गया, हाँ अच्छा ब्रदर्स आई एम सॉरी, मैं कहीं अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन में था। तो अल्लाह को तो पहले से मालूम है हर चीज के मैं लेट होने वाला हूँ, ये भी अल्लाह के इल्म में है। तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, यहाँ पे बात यह है कि जो हम टॉपिक पे थे वो है कि अब्दुल्लाह इब्ने उमर, उनके पास जब इंफॉर्मेशन पहुंची कि कोई शख्स है जो छठे पिलर ऑफ ईमान, ईमान के सिक्स पिलर्स में से सिक्स्थ पे ईमान नहीं है, तो क्या कहा उन्होंने? बोले कि वो उहूद के पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करेंगे तो अभी नहीं कबूल होने वाला, कुछ भी नहीं। मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, हम लोग इससे क्या सीखते हैं? आज के जमाने में जो प्रॉब्लम है ना, वो सिक्स्थ पिलर ऑफ ईमान में नहीं है, फर्स्ट पिलर ऑफ ईमान में बिलीफ इन अल्लाह, उसमें ही मुस्लिम्स में, क्योंकि नॉलेज की कमी होती है ना, इल्म की कमी की वजह से इसमें ही प्रॉब्लम होता है, और हम लोग हमारी बात सबसे पहले करते हैं। मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, मैं आप सबको बताता हूँ, हम लोग अक्सर जो इंडिया से जब आते हैं ना, तो हम एक ऐसे माशरे और माहौल से आए हैं जहाँ पे जनरली नॉलेज की कमी है। इल्म हासिल करना तो फ़र्ज़ है, कुरान में क्लियरली दिया है। हमारे यहाँ ऐसे कोई प्रीस्ट क्लास के लिए फ़र्ज़ नहीं है, जैसे हिंदुओं में उनके ब्राह्मण के लिए खाली फ़र्ज़ है। हमारे यहाँ अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? तलबुल इल्मी फरीदतुन अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म हासिल करना कंपलसरी है फॉर एवरी सिंगल मुस्लिम, एवरी सिंगल मुस्लिम। अब अल्लाह जानता है कि ये शख्स जो है ना बिजनेस में तो बहुत नॉलेजेबल, बिजनेस में बहुत सूझबूझ, उसको अल्लाह ने अकल ये लेवल की दी है, लेकिन दीन का इल्म हासिल करने में ये लेवल, भाई दीन के इल्म में भी तो वो लेवल उसको अप्लाई होना चाहिए ना, वो लेवल से वो दीन का इल्म भी तो हासिल करे बिजनेस में, सर्विस में। ये आदमी बहुत बड़ा इंजीनियर है, ये बहुत बड़ा दिमाग है उसका, अच्छा तो फरीदतुन अल्लाह कुल्ली मुस्लिम, एक हमाल है उसका, वो लेवल का नॉलेज है, उसको उतना हासिल करना है। लेकिन जो जिसे अल्लाह ने दिमाग दिया है, एबिलिटी दी है, वो एबिलिटी दुनिया के लिए तो खर्च करता है, आखिरत के लिए क्यों नहीं खर्च कर सकता? तो हमारे लिए क्या है कि आज कितने सारे प्रॉब्लम्स हैं ओनली बिकॉज ऑफ लैक ऑफ नॉलेज, सिर्फ लैक ऑफ नॉलेज की वजह से। जैसे आपको मैं मिसाल देता हूँ, अभी कुछ मिसालें हैं आपने खुद देखी होगी, कितनी बार लोग बोलते हैं, बोलते पता नहीं किसका मुंह देखा पूरा दिन खराब हो गया। अब किसी का मुंह देखने से दिन खराब होता है क्या? या अच्छा हो जाता है? अच्छा बुरा किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। फिर कभी कभी ऐसा होता है कि कोई मिलता है जो अंगूठी होती है हाथ में, अंगूठी में स्टोन, उनको मैं पूछता हूँ पर्सनली, मैं बोलता हूँ ये अंगूठी से क्या होता है? तो मुझे आंसर्स ऐसे मिलते हैं, आप भी पूछ सकते हैं, आपको भी मिलेंगे। तो ऐसा आंसर एक मिला था कि मेरा जॉब छूट गया था, जब से पहना अंगूठी पहना तब से जॉब मिल गया, हाँ, और घर में परेशानी आ गई थी, ये पहना तब से परेशानी दूर हो गई। परेशानी किसने दूर की? अल्लाह ने, हाँ। अब वो क्रेडिट दे रहा है इस पत्थर को, हाँ, करने वाला तो एक है। अब सबसे बेस्ट पत्थर कौन सा है? सबसे बेस्ट पत्थर हजरत अस्वद, उससे तो अच्छा कोई पत्थर नहीं है। लेकिन सही बुखारी की हदीस है कि उमर अदलाम वो हजरत अस्वद को देख के कहते हैं कि ऐ हजर, मुझे पता है तू ना मुझे नुकसान पहुंचा सकता है ना फायदा पहुंचा सकता है, मैं सिर्फ इसलिए चूम रहा हूँ क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूमता देखा, सही बुखारी किताबुल हज। तो हम लोग ये देखते हैं कि आज क्या प्रॉब्लम हो गया। प्रॉब्लम ये है कि ये हमारे मुस्लिम माशरे में लोगों ने स्टडी नहीं किया। अगर इल्म हासिल करे तो तौहीद समझना कोई मुश्किल नहीं, ईजी है, सिंपल है। अरे भाई गाड़ी है, गाड़ी के अंदर दो ड्राइवर थोड़ी हो सकते हैं, एक गाड़ी में दो ड्राइवर हो जाए क्या हो जाएगा? गाड़ी कोई कंट्रोल नहीं रहेगा, पूरा प्रॉब्लम हो जाएगा। दो ड्राइवर हो ही नहीं सकते कि एक राइट से खींचो और लेफ्ट से खींचो, एक एक्सेलरेटर दबाओ एक ब्रेक दबाओ। फिर भी लोग मानते हैं कि इस दुनिया में कोई पत्थर का भी कंट्रोल है, कोई घोड़े का नाल का भी थोड़ा कंट्रोल है, कभी कोई अलग अलग चीज़ें हैं, यू नो अलग अलग चीज़ें होती हैं। वो टिंग टिंग लगाते हैं ना फेंग शुई टाइप की, बोलते हैं ये घंटी बजती है ना इससे गुड लक आता है। फिर वास्तु शास्त्र है इंडिया में, बोलते हैं ये खिड़की दरवाजा यहाँ से खोलने की जगह वहाँ से खोलो नसीब बदल जाएगा, हाँ। हालांकि क्या है, अच्छा बुरा किसके हाथ में? अल्लाह के हाथ में। ये सब तौहीद से टकरा रही है। वो सिक्स पिलर में प्रॉब्लम था ना, तो इब्न उमर क्या कह रहे हैं, पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च करेंगे तो कोई फायदा नहीं होने वाला। हमारे यहाँ पे फर्स्ट पिलर में प्रॉब्लम है, तो फर्स्ट पिलर में प्रॉब्लम होने में कितना बड़ा प्रॉब्लम है? कुछ कबूल होने वाला है? कोई सोशल वेलफेयर वर्क होगा क्या कबूल? तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, मैं आप सबको उभारता हूँ कि देखो ये बहाव के साथ नहीं बहना चाहिए। हमारे यहाँ पे क्या है ना, इट इज एब्सोल्युटली नॉर्मल फॉर अ पर्सन टू बी इग्नोरेंट। कोई आदमी जाहिल है ना तो कोई अब नॉर्मल चीज नहीं है।
लेकिन इस्लाम की रोशनी में इट इज अबनॉर्मल कि एक मुस्लिम होने के बाद भी किसी के पास इल्म नहीं है. दिस इज अबनॉर्मल अकॉर्डिंग टू इस्लाम. इसीलिए पहली वही जो आ रही है इकरा, वो क्यों आ रही है? इसलिए तो आ रही है. तो मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, ये बहुत जरूरी है कि वी शुड सीक नॉलेज. नॉलेज हासिल करते हैं ना तो डेंजर्स मालूम पड़ते हैं. हम सब दुनियावी मैटर्स में तो स्मार्ट रहते हैं. हाँ, अभी मुझे पता है कि बीच में अभी कोई बता रहा था कि एडिशनल कैमरे लगे हैं कि जिसने सीट बेल्ट नहीं लगाया तो उसकी भी फोटो लेकर उस पर भी फाइन हो रहा है. अब नॉलेज इज गुड. जिसको मालूम है ये, वो और केयरफुल हो गया. हाँ, बस सुना कि कितने एक्सीडेंट्स कम हो गए बस इन ये सब मुखालफा के रूल्स बढ़ गए. हाँ, अब ये क्या है, दुनियावी मैटर्स में सबको मालूम है घर ही नया रूल आया, मालूम नहीं होगा इतना रियाल कट जाएंगे, इतना फाइन लग जाएगा. लेकिन यहाँ पे कितने सारे प्रॉब्लम में फंस रहा आदमी, इसको मालूम ही नहीं है. माय डियर ब्रदर्स, देखो अपने आपने अल्लाह ने आपको एबिलिटी जो दी है उसको स्पेंड करिए अल्लाह के लिए. हाँ, अल्लाह के लिए स्पेंड करिए, अल्लाह के दीन को स्टडी करने के लिए. और इस्लाम एक ऐसी चीज़ है ना, जितना इल्म हासिल करते हैं उतना ईमान बढ़ता है, अमल में अच्छा होता है इंसान. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में आपको बताऊंगा, सही मुस्लिम की हदीस है किताबु ज़िक्र के, मन सलका तरीकन यल्तमिसु फीही इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्नत, जो इल्म हासिल करने के रास्ते पर चलेगा उस वजह से अल्लाह उसके लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देगा. जन्नत का रास्ता क्या नाम है उसका? सिरातुल मुस्तकीम. क्या हो जाएगा वो? किसके लिए? इल्म के रास्ते पर चलने वाले के लिए जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा. हाँ, सिरातुल मुस्तकीम पे चलना आसान हो जाएगा. बहुत लोग हैं जिनको मालूम है ये जन्नत का रास्ता है, चल नहीं पाते. मालूम है सबको फजर की नमाज उठना है, सबको मालूम है हराम कमाई से बचना है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कुल्लु जसदिन नबता मिन सुख्ती फन्नारु औला बिही, हर वो गोश हराम कमाई खा के बना जहन्नम की आग का हक है उस पर. हक है उस गोश पर जो हराम कमाई खा के बना, उस पर जहन्नम की आग का हक है. और गोश सिर्फ हमारा नहीं बनता है, कमाई से, हराम कमाई से सिर्फ हमारा गोश नहीं बनता है. आप इशारा समझे. तो यहाँ पॉइंट क्या है मेरे ब्रदर्स इन इस्लाम, कि जितना इल्म बढ़ता है उतना जन्नत का रास्ता आसान होता है, इजी होता है. हाँ, आज लोग बोलते हैं इंटरेस्ट, बोलते हैं इंटरेस्ट के बगैर काम नहीं कर सकते, ये उनकी नॉलेज की कमी है. माय डियर ब्रदर्स, इस्लाम ने उससे फार मोर वायबल सिस्टम बताया जिसमें सारे इंसानों की भलाई है. सूद हराम किया लेकिन उसके कितने सारे हलाल अल्टरनेटिव्स हैं, इतने सारे हलाल अल्टरनेटिव्स हैं. वो हलाल अल्टरनेटिव्स पता होने से क्या होता है, ईजी होता है जन्नत का रास्ता, क्योंकि अभी सूद से बचना ईजी हो जाएगा. किसी को कैपिटल चाहिए, हमारे पूरा एक इस्लामिक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस पे कोर्स है. हम लोग कई सारे तरीके बताते हैं हलाल तरीके टू गेट इस्लामिक कैपिटल. एक कैपिटल बिजनेस करना है, देर आर मैनी मैनी वेज. एक मिसाल दे रहा हूँ, बैउस्सलम, सही बुखारी में पूरी बुक है किताबुस्सलम, फोर पेमेंट, वो एक बहुत ब्यूटीफुल तरीका है जिसके अंदर किसी को जनरेट करना है कैपिटल, कैपिटल जनरेट हो जाता है और हलाल तरीके से, अल्हम्दुलिल्लाह. तो यहाँ क्या मसला है माय डियर ब्रदर्स, जन्नत का रास्ता आसान होता है कैसे? इल्म के रास्ते पर चलने से. इल्म के रास्ते पर चलेंगे तो जन्नत का रास्ता आसान होगा. अच्छा मुझे बताइए, आपको जन्नत का रास्ता आसान चाहिए कि मुश्किल चाहिए? कुछ लोगों ने कहा आसान, बाकी लोग कोई है यहाँ जो कहता है रहने दो मुश्किल चलूंगा उस पर? नहीं कहो ऐसा. क्यों नहीं कहो? क्योंकि हम लोग सब कमजोर होते हैं. खुलकल इंसानो दईफा, कुरान की आयत है सूरह फुआ आयत नंबर 28, अल्लाह कहता है मैंने इंसान को कमजोर बनाया. अब हम लोगों को ईजी चाहिए. जैसे अब जो जन्नत के रास्ते पर चलना आसान हो जाए इल्म के रास्ते पर चलने से. देखो अभी हम लोग बैठे हैं ना, कुरान हदीस की बातें सुनते हैं ना, अमल का जज्बा बढ़ता है, ईजी होता है अमल करना. इंसान है ही ऐसा, इल्म के रास्ते पर चलने से जन्नत का रास्ता आसान होता है. इसीलिए तो फर्स्ट वही इकरा आ रही है ताकि सबके लिए रोड ईजी हो जाए. और वो रोड जिस पर कौन वेट कर रहा है बताइए, जन्नत के रास्ते पर कौन हमारा वेट कर रहा है? कौन वेट कर रहा है? आपको सही जवाब पता है, बाकी लोग सही जवाब इन्होंने बताया, शैतान. पढ़िए कुरान की आयत सूरह आराफ सूरह 7 आयत नंबर 16, उसने अल्लाह से कहा, लअक्दन्ना लहुम अला सिरातकल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह तेरे सीधे रास्ते पर मैं उसका इंतजार करूंगा. इंतजार कहाँ करेगा? सीधे रास्ते पर, जन्नत के रास्ते पर. इसीलिए तो चलना डिफिकल्ट लगता है क्योंकि शैतान ने कहा मैं सीधे रास्ते पर इंतजार करूंगा, ثم لا اتينهم من بين ايديهم, फिर आगे से हमला करूंगा, वो من خلفهم, पीछे से हमला करूंगा. हम लोग बोलते हैं छुरा, पीठ में छुरी मार दिया. वो من خلفهم وان ايمانهم, दाएं से हमला करूंगा. وان شمائلهم, बाएं से हमला करूंगा. ولا تجد اكثرهم شاكرين, उनमें से अक्सर को तो ना शुक्रा पाएगा.
तो ये इबलीस जो अटैक करता है ना मेरे ब्रदर्स, उससे फाइट करना इजी हो जाता है इल्म के रास्ते पर चलने से। इल्म के रास्ते पर चलने से क्या होता है, इजी हो जाता है। मिसाल देता हूँ, अब एक आदमी है वो सोचता है कि चलो मुझे अल्लाह के रास्ते में स्पेंड करना है, तो शैतान कहता है अरे स्पेंड करोगे तो ये काम के लिए कौन कहाँ से पैसे आएंगे, बिजनेस एक्सपांशन करना है उसके पैसे कहाँ से आएंगे, फला चीज़ करना है तुम्हें, फला गाड़ी लेनी है, तुम्हारे बीवी बेटी की शादी आ रही है, तुम्हारा ये कहाँ से आएंगे पैसे। तो पहले तो वो कह रहा है, अब जिसे पता है इल्म है तो उसको मालूम है, क्या मालूम है, मालूम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मा नकसत सदकतुम मिन माल, सदके से माल कम नहीं होता, सही मुस्लिम की हदीस है, सदका करने से माल कम नहीं होता। जैसे किसी के पास 1 लाख रियाल है, उसने 10,000 रियाल सदका किया, कितने बचे, 90,000, कम हुए के बढ़ गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कम नहीं होते, नहीं होते कम। अब आंखें देख के बोल रही कम हो गए, कैलकुलेटर देख के कह रहा है कम हो गए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं कम होते, किसकी बात मानेंगे, कैलकुलेटर की कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हाँ, क्योंकि एक होता है क्या मालूम है, एक होता है पैसा कितना है कैलकुलेटर के हिसाब से, और एक होता है उसके अंदर वजन कितना है। मिसाल देता हूँ, एक गाड़ी रोड से हट गई, उतर गई, 10 लोग खींच रहे आई नहीं रही बाहर, 2 पहलवान आते हैं खींचते हैं उठा के रख देते हैं, तो 10 बेटर है कि 2 बेटर है, 2 बेटर है। तो पैसा जो है वो 90,000 की वैल्यू बढ़ गई, कम नहीं हुई, वो 1 लाख से कम हो बढ़ गए, 90,000 इज ग्रेटर।